शहर में बैठकर गांवों का अंदाजा नहीं होगा। शहर में बैठकर गांवों का अंदाजा नहीं होगा। वहां ऐसे भी आंगन हैं कि जिनके घर नहीं बाकी, जहां खंडहर से भी बदतर घरों में जी रहे हैं लोग। सुना है कुछ जगह तो खंडहरों के भी महज खंडहर बचे हैं। सुना है कुछ जगह तो खंडहरों के भी महज खंडहर बचे हैं। समझ पाना दिनों दिन और मुश्किल हो रहा है कि उन मिट्टी के दड़बों में दुबक कर जो कुछ एक परिवार रहते हैं, उन्हें कच्ची दीवारों से ज्यादा क्यों तलब है बिखर जाने की। वहां कितनी ही बूढ़ी हड्डियां खुद को भी अपनी उम्र काफी कम बताती हैं। वहां कितनी ही आंखें नौकरी की चाह में घर से गए बड़के की अब तक मुंतजिर हैं। वहां पूरा नहीं होता किसी का ख्वाब अब भरपेट रोटी का। वहां पूरा नहीं होता किसी का ख्वाब अब भरपेट रोटी का। वहां पर जिन घरों के लोग झरकर गिर चुके हैं, वो घर दिन रात रास्ता देखते हैं। कोई उन पर कभी कब्जा जमाने भी नहीं आता। वहां ऐसी भी बस्ती है कि जिसने एक मुद्दत से बिना लाठी के सीधा चल रहा मानुष नहीं देखा। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है जहां के खेत पानी को तरस कर मर चुके हैं। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है जहां के खेत पानी को तरस कर मर चुके हैं। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है जहां खेतों की लाशों पर खड़े पेड़ों की लाशों पर कई लाशें लटकती हैं। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है जहां उतरी हुई एक बाढ़ की कीचड़ में एक नन्ही परी कुछ ढूंढने की जिद लिए घंटों मचलती है। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है जहां गुजरे हुए तूफान से बाकी बचे कुछ बदनसीबों का अभी तक खुद के जिंदा बच निकलने का बहुत अफसोस होता है। मेरे हिंदोस्तां का एक टुकड़ा आज भी वो है जहां वीरान रेगिस्तान में मीलों की अपनी मिल्कियत लेकर कोई बुढ़िया अकेली घूमती है। ठहर कर जब कभी ये लोग ऊपर देखते हैं, इन्हें भगवान से अब डर नहीं लगता। बड़ी मुद्दत से खुद भगवान छिपता फिर रहा है इन गरीबों से। बड़ी मुद्दत से खुद भगवान छिपता फिर रहा है इन गरीबों से। उसे इनकी हिकारत से भरी आहों का अंदाजा नहीं होगा। उसे इनकी हिकारत से भरी आहों का अंदाजा नहीं होगा। शहर में बैठकर गांवों का अंदाजा नहीं होगा। शहर में बैठकर गांवों का अंदाजा नहीं होगा।